भाई साहब। सो हेलो गाइस, कैसे हो सबको। सो फाइनली आज हम लोग का इंतज़ार हो गया है ख़त्म। और आप लोग बोल रहे हो किस चीज़ का इंतज़ार जय भाई, तो ये चेक करो, आ चुका है रेड रूस्टर एग्जॉस्ट, जो कि अभी हम लोग जा रहे हैं सेट कराने के लिए। अकबर बाहर वेट कर रहा है, इसका एक दो सिनेमेटिक हमको शूट करना है और जाके फटाफट से सेट कराना है गाइस। तो चेक कर लो रेड रूस्टर तो आ गया फाइनली। हम आप लोगों को बोले थे कि जल्दी एक अच्छा सरप्राइज़ आने वाला है। और इंस्टा स्टोरी में ये देखे होगे आप लोग। सो बताओ कैसा लग रहा है, ठीक है। तो जाते हैं, लगवाते हैं, आप लोगों को डिटेल में समझाते हैं कि कैसे क्या लगने वाला है और कैसा क्या साउंड होगा। साउंड पूरा तरीका से सुनाया जाएगा। डीवी किलर विदाउट डीवी किलर कैसे इंस्टॉल होगा। इंस्टॉल हमको आता है करने, बट मेरे पास स्पेस नहीं है सेट करने का। सो हम लोग जाएंगे एक गराज में, तो वहाँ पे हम बता देंगे, वो खुद से खोलेगा लड़का। तो ठीक है गाइस, वहाँ पहुँच के मिलते हैं। कंटिन्यू रहो व्लॉग में। फाइनली गाइस यहाँ देखो बस। तो ये रहा आपका रेड रूस्टर। सो गाइस ये रहा एक साइलेंसर, वो रहा दूसरा। ये मैनुअल दिया है और इसके साथ क्या क्या है, तो एक ये हीट सिंक है इधर, एक साइड का, एक साइड का, और एक की चेन दिया है। और क्या है, और नट एंड बोल्ट्स है। बाकी वो नहीं दिख रहा हमको स्टिकर, अब कहीं अंदर में होगा तो होगा। ये रहा स्टिकर, बाइक में साटेंगे, ठीक है, रेड रूस्टर का। और वहाँ है बाइक, आप लोगों को खोलना कैसे है, कैसे लगेगा, वो सब आप लोग हम डिटेल में बताते हैं, ठीक है गाइस। गाइस आप लोगों को बताए थे कैसे खुलता है ये एग्जॉस्ट। देखो ये एक मेन नट होगा, आप लोगों को जैसा पता है। इधर दो नट है, आप लोग अच्छा दिखा दो नट। और हाँ, आप सोचते हो ये कैसे खुलेगा, तो इसका नट आपका यहाँ है, दिख रहा है आप लोग को, ये वाला। ये वाला नट आप लोग खोलोगे तब जाके ये वाला खुलेगा आपका, ये वाला। और ये जो नट देख रहे हैं ना, ये आपको अभी हम दिखाते, पहले इसको खोलना पड़ेगा। फर्स्ट प्रोसीजर है कि आप ये खोलिएगा। खोलो भाई, ये खोल के आप लोग उसका बताते कितना नंबर लग रहा है इसमें नट। 10 नंबर का नट है गाइस इसको खोलने के लिए, इसका ये कवर को, ठीक है। और सेम उधर का ही प्रोसीजर है, तो आपको एक साइड का डिटेल से बताते हैं, तो आप लोग घर पे भी कर सकते हैं। मेरे पास जो है ना ऑप्शन था, पार्किंग नहीं है मेरे पास, वो लेके थोड़ा सा। तो देखिए 10 नंबर का नट खुला, और ये देखिए स्लाइड करो। हाँ, ये स्लाइड मैकेनिज्म होता है, ऐसे स्लाइड किया खुल गया। अब देखिए मेन नट ये है, ये नट खुलेगा, उसका दिया आपका बाहर आ जाएगा। और यहाँ से आपको ये खोलना होगा, उसका पत्ती जो है उल्टा होगा, इधर का पत्ती उधर लगेगा, उधर का पत्ती इधर लगेगा। वो भी आप लोग हम दिखा देंगे। इसको भी खुलने देते हैं पहले, उसका ये दो नट भी खोल के ही पत्ती को खोलना पड़ेगा, ठीक है। वो भी आप लोग को दिखा देते हैं, खुल गया। आप लोग खोल के बताते हैं कैसे क्या है, ठीक है। और ये गाइस आप लोग को 2 रिंच लगेगा 12 नंबर का, ये मेन बोल्ट को खोलने के लिए, बोल्ट को ये वाला। और उसको खोलने देते हैं, उसका फिर आप लोग हम बताते हैं कैसे क्या करना है। उसका ये भी खोलने देते हैं, उसका आप लोग उसको खींच लेना है खोल के, ठीक है। पूरा खोलना, ध्यान रखना, ठीक है ना। तो गाइस ये वाला नट थोड़ा सा जंग खा गया है, ये वाला नट जो आप लोग देख रहे हो। सो ये कान गया है, एक बार WD-40 लाने घर से। सो इस पर WD पहले 40 मारेंगे तब जाके ये खुलेगा। और उधर का शायद, उधर का देखना पड़ेगा, उधर का क्या सीन है। सो इधर का खुल रहा है, ये रहा तो आराम से खुल जाता है उसका। इसका भी नीचे वाला देखना होगा क्या हाल है। अब लेकिन इस साइड का आराम से खुल गया, पता है क्यों नहीं खुल रहा है वो नट, रस्ट भी है। और दूसरा क्या नहीं, कोई भी ब्रांड ना नट में ये केमिकल डालता है या पेस्ट डालता है, इससे कि ना वो नट ना वाइब्रेशन में खुल ना जाए, वो कारण ही बस जो है ना खोलने में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। तो देख रहे हो ये वाला लेकिन खुल रहा है। चलिए आप लोग दिखाते हैं, अभी खोलने देते हैं, ठीक है। चलो गाइज एक तो खुल चुका है। इस नट को पहले पूरा बोल्ट को खोल लेना, इसका बोल्ट है यहाँ। और देख लो कैसा लग रहा है, तो पहले पोंछ लेना है, कपड़ा से क्लीन कर लेना है, अंदर से भी बाहर से भी, उसके बाद सेट होगा, ठीक है। और इस साइड का भी अब खुल रहा है, थोड़ा दम लगा के। क्या खुल रहा है, तो खुलने देते उसका ये लगेगा रेड रूस्टर। देखो ऐसे हिला के आप लोग को भी खोलना है। प्यार प्यार से हिलाना है, ठीक है ना, हल्का हल्का हिलाना ही होगा। हर बगल से करो, दायां बायां हाथ से हिलाने की कोशिश करो, तब अच्छा से निकलता है आराम से। देखिए गाइस निकल रहा है आपके सामने। और उसको पहले अब कपड़ा से क्लीन करना होगा, तब जाके वापस वो वाला एग्जॉस्ट मतलब ये वाला लगेगा, रेड रूस्टर यहाँ है, ठीक है भाई। आप लोगों के पास साउंड सुनाते हैं गाइस, आप लोगों के पास इसका साउंड सुनाते हैं, रुकिए। बहुत बहुत तेज साउंड होगा। अकबर रेडी हो भाई, न्यूट्रल कर दिए। तो एक बार बस कर रहे हैं आप लोग के लिए, एक बार
भाई भाई साहब। सो गाइस अब रेड रजिस्टर लगने देते हैं, पहले रेड रजिस्टर लगने देते हैं गाइस, उसके बाद आप लोग का बताएंगे यार। ठीक है गाइस, इसका मतलब लेफ्ट साइड का जो क्लैम्प था, ये वाला पत्ती जो वहाँ लगा हुआ है अभी, तो उसको उल्टा करके राइट साइड में आप लोगों को लगाना है। और लेफ्ट साइड का जो पत्ती होगा वो, सॉरी राइट साइड का जो पत्ती होगा वो लेफ्ट साइड लगेगा, मतलब समझ जाओ उल्टा पुल्टा पट्टी करके लगेगा। और डीवी में पहले आपको साउंड सुनाएंगे, हम तो डीवी रखेंगे नहीं अभी, सो आपको डीवी क्लेम का साउंड सुना देंगे, उसके बाद हम डीवी हटा के भी आप लोग साउंड सुनाएंगे। और वो रन अवे गाड़ी का आप लोग हम डीवी के बिना दिखाएंगे, ठीक है। सो वो भी लगने देते हो आप लोग, हम दिखाते हैं, ठीक है। और कुछ प्रोसीजर होगा तो आप लोग हम बता रहे हैं। तो गाइस फाइनली लग चुका है। अब ऊपर वाला क्लैंप इसलिए सेट किए हैं क्योंकि हम ना यहाँ पे क्लीन करना भूल गए थे। ये सब गलती आप लोग मत करना, उस तरफ साफ़ ही था, इधर हम देखे नहीं। तो देखते हैं, अगर लीक किया तो खोल के क्लीन करना होगा, अगर लीक नहीं किया तो फिर रहने देना है, ठीक है। और इधर का बात रहा तो इस साइड अभी ये क्लैंप सेट हो रहा है, ये क्लैंप सेट होने के बाद इसमें सेट होगा तो आप लोग और बताते हैं, ठीक है। और वो रहा पुराना एग्जॉस्ट, फोकस हो जा यार, आईफोन को क्या हो गया। हाँ अखबार पता नहीं क्या सब करता है, देखते हो गाइस। हम लोग गाइस वो नट लगाने से पहले, मतलब उस जगह का लगाने से पहले, नीचे वाला कसने से पहले आपको ये वाला कसना है, क्योंकि यहाँ पे गैप आता है, ठीक है। और आप लोग पहले टाइट कर देंगे तो आप लोग को फिर लूज़ करना पड़ेगा, तो पहले ये वाला बोल्ट कस लेना है यहाँ का, उसके बाद वहाँ का, ठीक है। अभी डीवी लगा हुआ है तो ये चेक करो डीवी। अभी कॉल स्टार्ट होने वाला है, रेफ मत करना, बस न्यूट्रल पे स्टार्ट कर दो, बस छोड़ दो। तो गाइस अभी न्यूट्रल पे 4 मिनट आप लोग को स्टार्ट करके छोड़ देना है कोल्ड स्टार्ट, जिससे कि इसका ECU को अच्छा से पता चल जाए। अभी रेप नहीं करना है। तो ये को साउंड टीवी पे, ठीक है। और हम लोग इधर लीक भी चेक कर लेते हैं। तो गाइस लीकेज उकेज नहीं है कोई भी तरह का, तो अबूला क्लैंप आप हम लोग कस देंगे और 4 मिनट छोड़ देते हैं, उसके बाद आप लोग साउंड सुनाते हैं टीवी पे, ठीक है। तो गाइस अब आपको टीवी में साउंड सुनाते हैं, यहाँ दिखाओ। तो फाइनली गाइस विदाउट डीबी किलर का साउंड सुन लो। ये इनिशियल तो हेड वी गो गाइस, आप लोग को GT का साउंड सुनाना था। सो हम ये वीडियो 3rd टाइम शूट कर रहे हैं, मेरा माइक ख़राब हो गया था, माइक मंगाए। तो ये है फर्स्ट गियर, सेकेंड गियर, थर्ड गियर, ये है भाई रेड रजिस्टर का साउंड। और आपको जो है हम वो वाला भी साउंड सुना देंगे फ्लाई भाई, ठीक है। अभी एंजॉय करो। भाई आजकल थोड़ा हवा चल रहा है तो ज़्यादा हम रेस ड्राइविंग कर नहीं पाएंगे, बट आप लोग साउंड एंजॉय करो। फ्लाई बाय इसके बाद आप लोगों को दे देते हैं फ्लाई बाय का रात का वीडियो है।